हाय दोस्तों, आज मैं आया हूँ बर्ड लेने। तो आप देख रहे हैं, तो आप बताइए मुझे इनमें से कौन सा बर्ड लेना चाहिए। ये आप देख सकते हैं, ये कुछ बर्ड है। आप मुझे कमेंट में बताइए कि मुझे कौन सा बर्ड लेना चाहिए और आपको कौन सा बर्ड पसंद है, वो कमेंट कीजिए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़, जिससे मैं आपको और भी अच्छे अच्छे बर्ड्स दिखा सकूँ।